सो मेरा नाम है तेजस भालेराव। मेरा एज है 25 ईयर्स एंड मुझे पहले सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम हो रहा था। आवाज़ आ रहा, साइड में बाजू में कोई बैठा रहता तो उसको आवाज़ आता था ज़ोर ज़ोर से। तो ऑपरेशन कराने के बाद एकदम स्मूथ हो गया, जो जितना भी ब्रीदिंग है स्मूथनेस आ गया। एंड अभी सुबह उठने के बाद भी थोड़ा फ्रेश लगता है एंड ओवरऑल अच्छा चल रहा है सब फाइन। ऑपरेशन का कितना टाइम हो गया? ऑपरेशन को 6 मंथ्स हो गया। 6 मंथ्स हो गए। हाँ, उसके पहले स्नोरिंग कितनी थी आपकी? उसके पहले तो पूरा रूम को सुनाई, सबको सुनाई देता था। अभी स्नोरिंग होती अभी है? कम है, मतलब कम, बहुत कम हो गया, मतलब कंपैरेटिवली जितना पहले था उससे तो बहुत कम हो गया। तो 100 में से कितना परसेंट? 100 में से आई थिंक 80-85% कम हो? हाँ। परफेक्ट। और अभी सुबह उठने पे एकदम फ्रेश लगता है? झटके आते नहीं आते हैं? पहले जो झटके आते थे सोने में, झटके नहीं वैसा झटके बिल्कुल नहीं आते नहीं। ना? नाक से सांस एकदम अच्छी आती है? हाँ।